Okay, a very good morning to all of you. So we are starting with a very fresh new chapter in professional program, group 1, paper number 3. So बार बार मैं आपको ये दिखा देती हूँ कि ग्रुप 1 है, पेपर नंबर 3 है, टू रिमाइंड यू ऑफ द फैक्ट दैट योर सब्जेक्ट इज इन ग्रुप 1. सो इट इज़ अ वेरी इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट बिकॉज इट इज़ इन ग्रुप 1, बिकॉज सबसे पहले ग्रुप 1 ही देते हैं. पेपर नंबर 3 है कंप्लायंस मैनेजमेंट ऑडिट एंड ड्यू डेलिजेंस. तो जिसमें जो पार्ट वन है वो क्या है, कंप्लायंस मैनेजमेंट. पार्ट टू क्या है, ड्यू ऑडिट एंड ड्यू डिलिजेंस. सो नाउ द पॉइंट कम्स कि अगेन क्या ये सब्जेक्ट इजी है. सो इन माय पॉइंट ऑफ व्यू, इफ यू लर्न एनीथिंग, यू हैव अंडरस्टूड एनीथिंग, सो एवरीथिंग इज इजी फॉर यू. इफ यू आर नॉट अवेयर ऑफ एनी पर्टिकुलर फैक्ट दैट इज नॉट ईजी, राइट. सब कुछ आता है तो वो ईजी हो जाता है, कुछ नहीं आता तो वो डिफिकल्ट ही रहता है. सो वॉट वी नीड टू वर्क ऑन इज that we should be learning and understanding everything. अब ये जो आप यहाँ देख रहे हो, this is your study material, yeah? This is your study material here. So study material में study material से पढ़ने के सबसे बड़े advantages, let me tell you. क्योंकि आप हर बार advantages क्यों बताते हो, why हमें समझ में आ गया advantages. लेकिन मुझे ऐसा presume नहीं होता कि समझ में आया, क्योंकि study material is given by ICSI. So something, the book that is given by ICSI, it's a very important book, क्योंकि आप हर एक टॉपिक कर रहे हो. कवरेज कितना है इसका, 100%. When there is a 100% coverage, then chances of clearing your exam goes high. So when you cover everything, the chances of clearing your exams are going to be high, right? So that is what we are making for you. Clearing chances, clearing exam, chances of clearing your exam, we are making our best effort कि आपके ज़्यादा से ज़्यादा high chances हो, right? So there is no shortcut for getting success, and that's the reason we are not taking any shortcut and we are studying from what? None other than study material, right? चलिए. So the chapter which we are going to start today is कंप्लाइंस मैनेजमेंट. अभी हम किस पे हैं, पार्ट वन पे हैं, जो कितने मार्क्स के, 40 मार्क्स के. आर वी डन विद चैप्टर नंबर वन, यस. आर वी डन विद चैप्टर नंबर टू, यस. हाउ वी हैव डन दीज टू चैप्टर्स फ्रॉम स्टडी मटीरियल, वॉट वॉज द मेथोडोलॉजी, डिस्क्रिप्टिव स्टडी. वी हैव डन टॉक्ड अबाउट ईच एंड एवरी लाइन, ईच एंड एवरी टॉपिक, ईच एंड एवरी पॉइंट, ओके, इन डिस्क्रिप्टिव मैनर. Documentation also we have done. So third chapter is signing and certification. So the question may be coming in your mind that am I going to take all the chapters in the same manner as given in your study material? So answer is yes, I can. I can take the same sequence as in study material, but it may happen that the sequence will change. It may change, it may not change. That depends on my mood. Okay, आज कौन सा chapter कराने का मन है, क्या है, my mood doesn't mean that my mood means that if it is a festive season, Diwali is coming, Christmas, New Year's, ye time chal raha, to mujhe pata hai ki mujhe kaun sa chapter uthana hai. You understand, this is the thing which we need to keep in mind while teaching. So sequence wise baat kari jaye to sequence chahe kuch bhi ho, main aapko aise har bar index dikhati hu, so clarity is there ki hamare kitne chapter ho gaye, kitne reh gaye aur kya kar rahe hain abhi, right? So we are on the third chapter, signing and certification, which we are going to start today. So let's go on signing certification. Oops, lesson number 6. अभी तो हम 3 पे हैं. Lesson number 6 कैसे आ गया? चलिए. Yes, here we are on signing and certification. ठीक है, दिस इज लेसन नंबर 3. मैं एक बार देख रही थी, एवरीथिंग इज इन लाइन. आई टोल्ड यू नो व्हाट हैपेंड टू मी. आई थिंक लास्ट टू लास्ट क्लास आई वाज टीचिंग माय सेल्फ फॉर 30 मिनट्स. आई वाज टेकिंग इलेक्ट्रॉनिक डिपॉजिटरी टॉपिक एंड आई वाज टीचिंग माय सेल्फ.
एंड आफ्टर टीचिंग माई सेल्फ फॉर 30 मिनट्स आई जस्ट रियलाइज दैट द वीडियो रिकॉर्डिंग इज नॉट ऑन एंड आई हैव बीन जस्ट टॉकिंग टू माई सेल्फ सिंस हाफ एन आवर बट एनी वे इट हैपन्स होता नहीं है कभी वो चार्जर लगाते थे हम लोग फ़ोन पे और चार्जर ऑन ही नहीं होता फिर हम कभी कुछ कर देते हैं और वो चीज़ चार्जर वाली तो बहुत बार हो चुकी है आई थिंक ये तो ना ऐसी चीज़ है ऐसी घटना है जो सबके साथ हो चुकी होगी कभी ना कभी यू नो चार्जर लगा देते जल्दी थी मैं और जब चार्जर लेने आते थे तब पे हमारा प्लग तो ऑन ही नहीं था चार्ज ही नहीं हुआ बट एनी वे लाइफ गोज ऑन लाइक दिस राइट साइनिंग एंड सर्टिफिकेशन राइट साइनिंग एंड सर्टिफिकेशन सो दिस इज लेसन नंबर 3 एंड दिस इज फर्स्ट क्लास ऑफ लेसन नंबर 3 अच्छा अब सी आई एम राइटिंग ओके डू यू ऑल्सो राइट टेल मी काश यहाँ पे एक चैट बॉक्स होता वैसे तो लाइव में आपका चैट बॉक्स है आप मुझे मैसेज कर सकते हो पर आप करते नहीं वो अलग बात है तो लेट मी नो डू यू राइट मैंने आपको लाइक बहुत बार बताया हुआ है सी आई कम हियर आई टीच यू आई कैन जस्ट कम रीड टीच एंड गो बट इन द मीन वाइल आई ऑलवेज स्टार्ट विद पुटिंग अप एनर्जी इन यू दैट यू शुड बग अप टू स्टडी राइट इट डोंट मेक योर स्टडीज अ बर्डन फॉर यू ट्राई लर्निंग समथिंग न्यू इफ आई एम राइटिंग यू ऑल्सो राइट इफ यू विल राइट अलॉन्ग विद मी समथिंग विल गो इन योर हेड एंड द सेकेंड बेनिफिट दैट यू विल गेट इज यू विल गेट नोट्स दैट आर मेड विद योर ओन हैंड्स राइट अगर आप जैसे पॉइंट नंबर 1 लिख रहे हो मेरे साथ कुछ भी पॉइंट नहीं मतलब कुछ भी चार्ट बना रहे हो फिर 2 पॉइंट कुछ बना रहे हो 3 पॉइंट ऐसे ऐसे आप देखोगे एक चैप्टर के आपके पास हैंड रिटन नोट्स आ जाएंगे किसके द्वारा बने हुए यू इन अ फेस टू फेस क्लास इट इज नॉट वेरी ईजी टू जस्ट पेन डाउन एवरीथिंग द टीचर इज सेइंग बिकॉज टीचर इज गोइंग इन अ फ्लो बट हियर यू कैन पॉज एंड यू कैन यू नो राइट डाउन द इम्पॉर्टेंट पॉइंट व्हाट आई एम टेलिंग वट एवर आई मेक हियर is a flow chart is a chart made in a handwriting which is not very good my handwriting but you can make it you can make a chart you can pen down something you can write down something you can make points whenever whatever you think fit in your own language to make yourself understand after the classes are over कि मैंने क्या लिखा था या मैम ने क्या पढ़ाया था यूँ फ्लैश बैक हो जाएगा एंड दूसरी बातें लिखते रहते हैं तो हमारे दिमाग में चीज़ें अच्छे से ग्रैस्प और अंडरस्टैंडेबल होती है So there are a lot of benefits of writing, you know. And another very important thing, you don't really get time to write after your training is on and your classes are over. You will not give special time to write. This is the most boring part to write, है ना? तो अलग से writing क्यों करनी? हम साथ साथ पढ़ते पढ़ते लिखेंगे. Class भी हो रही है, लिख भी रहे हैं. लिखने की practice भी हो जाएगी. अलग से time निकालने की ज़रूरत नहीं है लिखने के लिए. So when you are getting so many benefits of writing, then write na. What are you waiting for? Okay. So let's starting with the topic, the subject, the chapter name, signing and certification is divided into 2 parts. Signing. Signing is, this is my sign. Certification to verify. Do you sign anything without verifying? If you do, that's a blunder situation. Amisha bola chahta hai. Read, verify, sign, RVS. ठीक है Read, verify and then sign. Because if you will not read, you will not verify, then signing thing is going to give you a very, you can give you worst consequences of your life. I've heard it in my practical life. I've heard it in practically lot of members in our own fraternity. Have signed some of the documents without verifying them. And once you do that, a litigation may arise against you. You may be accountable before ICSI committee. You may be accountable in various court. And you may get a consequence that your membership number can be taken from you. Ye ek document hai, ek aap PCS banenge, naya naya client aaya aapke paas, aap bhi naye naye client bhi naya. आपने ज़्यादा चेक नहीं करा कि अरे नया नया क्लाइंट है यू नो क्लाइंट ऑफेंड ना हो जाए या कुछ ना हो हम ज़्यादा इन्फॉर्मेशन पूछेंगे तो यू जस्ट साइन द कंप्लायंस सर्टिफिकेट एंड यू गेव इट टू दैट पर्सन यू हैव साइंड एनी फॉर्म
विद रिस्पेक्ट टू योर क्लाइंट, साइन करा ज़्यादा वेरीफाई नहीं किया, जब ये सर्टिफिकेट आगे अथॉरिटीज़ में जा रहा है, सपोज आरओसी जा रहा है, आरओसी की फाइलिंग है, या सपोज कोई कोई ऐसी कोई भी फाइलिंग है जो सेबी, सेबी की वैसे फाइलिंग तो नहीं आएगी इतनी जल्दी, नया नया क्लाइंट आपके पास सेबी का नहीं लाएगा, बट आरओसी की फाइलिंग है, और ये फाइलिंग जब आगे लिटिगेशन का रूप ले लेगी, मतलब वेन कोई कोई केस चल रहा है कंपनी के ऊपर और ये फॉर्म सामने आया और इस फॉर्म में कुछ मिस्टेक्स थी, सबसे पहले आपको पकड़ेंगे, हाउ डिड यू साइन विदाउट चेकिंग द डिटेल्स, यू अंडरस्टैंड। और अगर बात बड़ी है, वो कहीं सेक्शन 447 तक पहुंच गई, फ्रॉड तक पहुंच गई, तो आप समझ लो क्या हाल होने वाला है, बताओ मुझे क्या हाल होगा, मन में बोल रहे हो ना, बुरा हाल होगा, सोच भी नहीं सकते। आज जो यहाँ बैठ के मेहनत कर रहे हो सीएस बनने के लिए, इन वन रॉन्ग सिग्नेचर, हियर योर वन रॉन्ग सिग्नेचर साइनिंग विदाउट सर्टिफाइंग विदाउट वेरीफाइंग कैन टेक यू इन द कॉन्सिक्वेंस ऑफ स्नैचिंग योर मेम्बरशिप नंबर। कितने लोगों का मेम्बरशिप नंबर ले लिया जाता है, शायद उनका जो इंटेंट था वो इनोसेंट था, शायद उनको नहीं पता था, उन्होंने इनोसेंटली साइन कर दिया, या शायद उन्होंने मैलाफाइड इंटेंशन से साइन करा है। लेकिन देखो, बहुत बार आपने गलती तो करी है ना, तो बहुत बार कॉन्सिक्वेंस ऐसे भी हो सकते हैं कि आपका मेम्बरशिप नंबर सस्पेंड भी हो सकता है, ठीक है ना, सस्पेंशन भी हो सकता है, या डिसिप्लिनरी कमेटी में चला जाए ICSI के, तो आपको आपका मेंबरशिप नंबर लिया भी जा सकता है, यू अंडरस्टैंड। तो आप सोचिए कि बहुत ख़राब कॉन्सिक्वेंस, गुडविल वुड पैसा तो अलग ही बात है, वो तो है ही एडिशनल, मैं तो ये प्रोफेशन के हिसाब से बता रही हूँ। सो दिस सब्जेक्ट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड स्पेशली फॉर प्रैक्टिसिंग, देखो स्पेशली फॉर प्रैक्टिसिंग कंपनी सेक्रेटरीज, वाई, बिकॉज इनका ये मेजर काम होता है साइनिंग एंड सर्टिफिकेशन, ठीक है। सो कमिंग टू योर मेन टॉपिक, लेट्स जस्ट स्टडी क्या करने वाले हम इस चैप्टर में, सर्टिफिकेशन क्या करते हैं PCS, ओके आई हैव टोल्ड यू PCS के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, प्री सर्टिफिकेशन फॉर्म्स कौन से होते हैं, साइनिंग सर्टिफिकेशन एनुअल रिटर्न की कैसे होती है, कॉर्पोरेट गवर्नेंस सर्टिफिकेशन के बारे में, साइनिंग ऑफ फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स, ऑब्लिगेशन एंड पेनल प्रोविजन इफ यू विल डू रॉन्ग, इफ यू डू एनी रॉन्ग सर्टिफिकेशन और साइनिंग, केस लॉज एंड केस स्टडी जो हुए हुए हैं, एंड देन लेसन ऑन डाउन, ठीक है। सो लेट्स जस्ट स्टार्ट विद अ वेरी बेसिक थिंग, वेरियस सर्टिफिकेशन बाय PCS। सो बिफोर डैट, रेगुलेटरी रिक्वायरमेंट हर चैप्टर में से भी तो है ही हमारा, कंपनीज एक्ट है हमारा, ICSI एक्ट है, जिसमें आप डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग पढ़ोगे कि ICSI क्या स्टेप लेगा अगर आपने गलत सर्टिफिकेशन कर दी तो। आप ICSI को रिप्रेजेंट कर रहे हो, आप उसके मेंबर हो, गलत साइन या सर्टिफाई कर दोगे, साइन कर दोगे बिना चेक करे, तो आप तो पूरे सोचो, एक कंपनी फ्रॉड में फंसी और उसका कंप्लायंस फॉर्म या कोई भी बोर्ड रिपोर्ट किसने साइन करी हुई है, CS ने करी हुई है और गलत करी हुई है, नाम किसका खराब हुआ, ICSI, सारे CS फ्रटर्निटी का नाम खराब हो गया, CS तो बेवकूफ़ होते हैं तो ऐसे ही साइन कर देते हैं, यू अंडरस्टैंड, आई एम टेलिंग यू लेमन लैंग्वेज कि जो बात होती है, बात बढ़ती है एंड देन प्रोफेशन पे बात आती है, तो आप समझिए इससे प्रोफेशन ख़राब होता है। तो ये सब आपको डिसिप्लिनरी प्रोसीडिंग्स और आपको ये सब तो फेस करना पड़ेगा अगर आपने गलती करी तो, इसलिए इट्स वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड साइनिंग, सेबी डिपॉजिटरीज एंड पार्टिसिपेंट रेगुलेशंस पढ़नी पड़ेंगी। चलिए इंट्रोडक्शन, कंपनीज एक्ट 2013 रिक्वायर्स मतलब कंपनीज एक्ट 2013 में बहुत सारे फॉर्म्स की फाइलिंग की बात करी जाती है बाय कंपनीज, विच मे बी इवेंट बेस्ड, कि ये चीज़ इवेंट होगा तो आपको करना पड़ेगा, या फिर जो एनुअली हमें करनी पड़ती है, जैसे MGT 7 MGT 8 हम लोग करते हैं एनुअल रिटर्न के लिए। हैंस ऑल द ई फॉर्म्स आर रिक्वायर्ड टू बी ऑथेंटिकेटेड बाय ऑथोराइज्ड सिग्नेटरीज ऑफ द कंपनी फाइलिंग द सेम, तो जो फॉर्म भर रहा है उसको अच्छे से ऑथेंटिकेट करना पड़ता है फॉर्म को यूजिंग DSCs, ठीक है। अब आपको पता है, इतनी बात आपको पता है कि ई फाइलिंग आ चुकी है, ई फाइलिंग में हम लोग फॉर्म भरते हैं, हम लोग साइन करते हैं, राइट। अच्छा एक बात बताओ, कभी कभी मैंने ये भी सुना बच्चों से कि मैम आप रीड कर रहे हो, आप तो ना इंग्लिश का हिंदी कर रहे हो, एम आई लाइक डूइंग दैट, एम आई नॉट गिविंग यू ऑल द नॉलेज बिफोर एंड आफ्टर वट वी आर टॉकिंग अबाउट। सेकेंडली, अगर मैं सिर्फ नॉलेज देते देते आगे बढ़ गई ना चैप्टर में, तो बच्चे पता क्या कहेंगे, मैम हमने रीड तो करा ही नहीं, तो मैं आई एम गिविंग यू अ प्रैक्टिकल परस्पेक्टिव ऑल्सो, आई एम रीडिंग एंड मेकिंग यू अंडरस्टैंड वॉट इज रिटन ऑल्सो, आई एम इवन टेलिंग यू द एग्जाम्पल्स विच आर नॉट रिटन इन द बुक ऑल्सो, सो आई एम गिविंग यू ऑल द परस्पेक्टिव ऑफ योर स्टडी, राइट। तो अब ये भी पढ़ना ज़रूरी है ना, अगर मैं ये पढ़ के नहीं समझाऊंगी तो फिर आप बोलेंगे
पढ़ा तो है नहीं, लाइन बाय लाइन तो पढ़ाया नहीं है, बस बोलते रहते हैं लाइन हमने सारी कवर्स करी है, कवर करी है, राइट। तो जो लिखा है वो मैं पहले ही बता चुकी हूँ, बट फिर भी रीड करके आपको एक पुष्टि कराना जरूरी है, ठीक है। तो यूजिंग डीएससी, अब क्या है ना, कोई भी, अब ई फाइलिंग आ चुकी है, ई फाइलिंग में हम फॉर्म भरते हैं, हम पीसीएस, हम नीचे डीएससी लगाते हैं, साइन करते हैं, अटैचमेंट कॉपी और अननेसेसरी अटैचमेंट लगाते हैं। एमसीएस इंटरेस्टेड प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल्स लाइक मेंबर्स ऑफ द इंस्टीट्यूट ऑफ कंपनी सेक्रेटरीज ऑफ इंडिया विद द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ सर्टिफाइंग द कंप्लाइंसेस। अच्छा एक बात बताऊँ आपको कि क्या होता है ना, ये एक पेपर है, एक फॉर्म है, इस फॉर्म पे एक ऑफिसर ने साइन करा। ये फॉर्म सपोज किसी, कोई एंट्री फॉर्म है किसी कॉन्सर्ट में जाने के लिए, ठीक है, और बोला गया कि इसको आपको साइन करा के लाना है किसी ऑफिसर से, साइन हो गया। अब ये एंट्री फॉर्म जब आप दिखाओगे कॉन्सर्ट में जाने से पहले, तो वो अथॉरिटी ऐसे देखेंगे और कहेंगे हाँ जाओ, सिर्फ साइन को देख के बोलेंगे जाओ। क्यों? क्योंकि वो एक डेजिग्नेटेड पर्सन का साइन है, ऑथराइज पर्सन का साइन है, ऑफिसर का साइन है, एंड दैट साइन इज ऑथेंटिकेटिंग दैट एवरीथिंग इज गुड। और उस साइन पे ये भरोसा है कि ये साइन जिसने करा है उसने चीजें चेक कर ली। अब मेरी बात समझो, गवर्नमेंट अथॉरिटीज जो होती हैं, गवर्नमेंट, अब जो कंपनी है, कंपनी फॉर्म भरती है गवर्नमेंट अथॉरिटीज के पास, आरओसी से भी ये सब, ठीक है। तो ये सब कहते हैं हमारा इतना इतना काम, हम कैसे एक एक चीज वेरीफाई करेंगे, तो इसके लिए इन्होंने ये काम किसको इंट्रस्ट करा है, प्रोफेशनल्स को, कि आप प्रोफेशनल हो, आप चेक करो कंपनी के बारे में सब कुछ, साइन कर दो, हम आपके साइन पर भरोसा करेंगे। इज इट लाइक दैट? यस इट इज लाइक दैट। सो अब क्या है, अब ई फाइलिंग है, ई फाइलिंग है तो फॉर्म कैसे होते हैं, डीएससी होते हैं, इंपॉर्टेंस वही होल्ड करते हैं जैसे एक फिजिकल सिग्नेचर की होती है, राइट। सो डीएससी, फॉर्म फाइलिंग, रिस्पॉन्सिबिलिटी, प्रैक्टिसिंग प्रोफेशनल, दे ऑल आर वेरी मच इंटरलिंक्ड एंड दे आर वेरी इंपॉर्टेंट। सो द सिग्नेचर, द सर्टिफिकेशन इंश्योर्स व्हाट, रिलायबिलिटी ऑफ डॉक्यूमेंट, आप भरोसा कर सकते हो, ठीक है। तो कहने का मतलब गवर्नमेंट, अब ये वाला आप बना सकते हो, गवर्नमेंट अथॉरिटीज एंड कंपनीज को अगर मैं लूँ तो कंपनीज फॉर्म भर के देती हैं, बीच में प्रोफेशनल का क्या काम है, सीएस बात करी जाए तो सीएस का क्या काम है, साइन करना एंड वेरीफाई करना इस फॉर्म को। सो गवर्नमेंट अथॉरिटीज का ये काम जो है ये बच गया, एंड व्हेन दे विल सी द फॉर्म दे विल गिव अ ग्रीन सिग्नल टू द कंपनी कि हाँ कंपनी ने ये भर दिया। तो गवर्नमेंट अथॉरिटी जो है वो किस पे रिलाई कर रही है, दे आर रिलाइंग ऑन प्रोफेशनल। और अगर प्रोफेशनल ही कल को धोखा करे तो नाम किसका खराब हो रहा है, हमारे आईसीएसआई, राइट। तो वहां पे भी प्रोसीडिंग चलेगी फिर आपके ऊपर। द अथॉरिटी सिग्नेटरी एंड द प्रोफेशनल सर्टिफाई ई फॉर्म्स आर रिस्पॉन्सिबल, क्योंकि वही सर्टिफिकेट है तो दे आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द करेक्टनेस ऑफ द कंटेंट्स ऑफ डॉक्यूमेंट्स। अच्छा एक मिनट का टाइम लीजिए जरा मेरे को। यस व्हाई आई टुक सम टाइम फ्रॉम यू इज आपके टीचर को एक बीमारी, आपके टीचर के ना पैर सो जाते हैं। आई एम सिटिंग, आई एम टीचिंग, आई एम सिटिंग ऑन अ चेयर एंड माई यू नो होता नहीं वो जिन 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 होने लग जाते हैं पैर में। आई डोंट अंडरस्टैंड व्हाई दिस हैपेंस टू मी, लॉट ऑफ प्रॉब्लम इन लाइफ। सो सर्टिफाइंग कंपनी एंड एम सी इन इलेक्ट्रॉनिक मोड एंड ऑल्सो इंश्योर प्रॉपर ड्यू डिलिजेंस फॉर द सेम। तो ड्यू डिलिजेंस मीन्स टू क्रॉस चेक। तो ऑथोराइज सिग्नेटरी एंड द प्रोफेशनल्स हु सर्टिफाई
ई फॉर्म्स आर रिस्पॉन्सिबल फॉर द करेक्टनेस ऑफ द ई फॉर्म, दे आर एक्सपेक्टेड टू वेरीफाई, वो गवर्नमेंट उनसे एक्सपेक्ट करती है कि आप वेरीफाई करो, सर्टिफाई करो सारी रिक्वायरमेंट एज पर द प्रोविजन ऑफ कंपनीज एक्ट मेड देयर अंडर हैव बीन कंप्लाइड विद एंड ऑल द अटैचमेंट्स टू द फॉर्म शुड बी ड्यूली स्कैंड. तो जो आप फॉर्म के साथ अटैचमेंट लगा रहे हो वो भी प्रॉपरली स्कैंड होनी चाहिए. वंस फॉर्म हैज बीन प्री सर्टिफाइड बाई प्रोफेशनल टूवर्ड्स इट्स ऑथेंटिसिटी बेस्ड ऑन द कंटेन्ड इन द बुक्स ऑफ अकाउंट्स एंड रिकॉर्ड्स ऑफ द कंपनी, द रजिस्ट्रार टेक्स ऑन रिकॉर्ड सच ई फॉर्म. तो अब ये जो ई फॉर्म आया इसमें सारे पर्टिकुलर्स लिखे हैं, कंपनी का नेट प्रॉफिट इतना है, कंपनी का टर्न ओवर इतना है. किसने चेक करा? आर ओ सी ने तो बस ऐसे देख लिया और रख लिया अपने पास फॉर्म. तो ये चेक करना और सर्टिफाई किसकी ड्यूटी है? प्रोफेशनल्स की है, राइट. और अगर वो कुछ भी गलत करेंगे और झूठी इन्फॉर्मेशन लगाएंगे तो प्रोफेशनल मिसकंडक्ट में आएगा और ICSI के स्कड्यूल 1 और स्कड्यूल 2 में आप आ सकते हो, कंपनीज एक्ट के सेक्शन 447 में आ सकते हो. आप अगर डायरेक्टर भी इन्वॉल्व है तो सेक्शन 9900 जो बात करता है ड्यूटीज ऑफ डायरेक्टर उसमें भी आ सकते हो. सो यू नीड टू पे, यू नो इट्स अ वेरी इंपॉर्टेंट थिंग साइनिंग एंड सर्टिफिकेशन. सो प्री सर्टिफिकेशन, प्री सर्टिफिकेशन से पहले वी आर गोना टॉक अबाउट वॉट इज सर्टिफिकेशन. एज पर कैम्ब्रिज डिक्शनरी, सर्टिफिकेशन मीन्स द प्रोसेस ऑफ अर्निंग एन ऑफिशियल डॉक्यूमेंट और द एक्ट ऑफ प्रोवाइडिंग एन ऑफिशियल डॉक्यूमेंट एज अ प्रूफ दैट समथिंग हैज हैपेंड और बीन डन. इन ऑर्डिनरीली पैरलेंस सर्टिफिकेशन मीन्स ऑथेंटिकेशन ऑफ द डॉक्यूमेंट बाय इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल. सो जो प्रोफेशनल आपकी कंपनी में काम करता है वो अगर चेक करके साइन कर रहा है उसको इंडिपेंडेंट नहीं माना जाएगा. तो एक ऐसा प्रोफेशनल जो चेक करके, वेरीफाई करके, ऑथेंटिकेट करके, अपना साइन करके दे एक फॉर्म को, उसको सर्टिफिकेशन बोलते हैं. सच अ सर्टिफिकेशन प्रोवाइड्स व्हाट? रिलायबिलिटी अबाउट द जेन्युइननेस. अच्छा, अगर आपका फॉर्म, सपोज आप एक फॉर्म भर रहे हो कॉलेज का और आपने वो फॉर्म किसी ऐसे इंसान को दे दिया जिसने आज तक तो कोई फॉर्म ही नहीं भरा, क्या चेक करिए जरा डिटेल्स मैंने ठीक भरी है? वो ऐसे चेक करेगा, कहेगा हाँ हाँ डिटेल्स एकदम ठीक है. Will you be able to rely on that person? Or the authority, the college authority will rely on the person कि आपने किसी से चेक कराया है? No. College authority will say get a sign from a independent person that they have checked your form. Checked मतलब कि जो particulars भरे गए हैं वो बिल्कुल सही हैं. ROCA के company का verify नहीं कर सकती ना कि यार इसका address क्या है, चलो हम जाके देखें address सच्ची में address है या नहीं. No. So they have empowered this responsibility to the professionals to verify these forms and the attachments there too, right? So this is certification. Certification means to make sure, to give the assurance to the authorities that you have verified. Pre-certification. Again, that problem, sorry. Pre-certification means certification of correctness of any document by a professional including PCS before the same is filed with the registrar in terms of requirement of the Companies Act. Hereafter referred to the Act, company secretaries are recognized to pre-certify the e-forms which are required to be filed with ROC. Initially, pre-certification were introduced to avoid registration delays and eventually evolved to check correctness of documents filed by professional. Further, pre-certification means certification of the correctness of any document by a professional including PCS before it is filed with ROC. So now we need to understand what is the difference between pre-certification and certification. हमने ये बात करी just a moment.
सो सॉरी फॉर द डिले. सो प्री सर्टिफिकेशन और सर्टिफिकेशन के बारे में हम बात कर रहे थे कि क्या डिफरेंस है, राइट? सो सर्टिफिकेशन में क्या हो रहा है, सर्टिफिकेशन में आई एम ये जो मैंने फॉर्म भर रही हूँ, ठीक है, कंपनी का नाम, कंपनी का CIN, कंपनी का टर्नओवर, कंपनी का नेट प्रॉफिट, कंपनी का ग्रॉस, सब कुछ जो मैं भर रही हूँ उसको चेक कर रही हूँ अकाउंट से, अकाउंट से, नोटिस से, जो भी इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं, जिन मतलब एक्चुअली सपोज मैं आपकी आपकी डिटेल्स भर रही हूँ, ठीक है, सपोज मैं आपकी डिटेल्स भर रही हूँ, अच्छा आपका नाम क्या है, आपका नाम भर, आपका एड्रेस, ओके, आपका एड्रेस भरने जो आप बोल रहे हो उसको भरने से पहले मैं कह रही हूँ अच्छा अपना आधार कार्ड दिखाना, यू अंडरस्टैंड, आई एम वेरीफाइंग, सो आई एम वेरीफाइंग एंड देन राइटिंग योर एड्रेस. फिर मैं आपसे पूछ रही हूँ आपका डेट ऑफ बर्थ, आपने बताया, मैंने ऐसे लिखा हो कि आपका डेट ऑफ बर्थ ये है, फिर मैं कह रही हूँ अपना दिखाओ, पैन कार्ड दिखाओ, या पैन नंबर आपसे पूछ के तो दिखाओ ना, तो मैं चेकिंग कर रही हूँ आपके डॉक्यूमेंट्स की, ठीक है. और जब ये फॉर्म फिलअप हो जाता है एंड वेन इट गोज टू ROC, उससे जो पहले का स्टेप होता है वो है प्री सर्टिफिकेशन, ठीक है. तो प्री सर्टिफिकेशन में आई एम लाइक कंसल्टिंग ऑल द थर्ड पार्टी टू गैदर ऑल द डॉक्यूमेंट्स, एवरीथिंग विच इज रिक्वायर्ड फॉर सर्टिफिकेशन बिफोर इट गोज टू ROC, आई एम डूइंग ऑल द स्टेप्स. सर्टिफिकेशन में क्या करा मैंने, देयर इज अ वेरी थिन लाइन ऑफ डिफरेंस, ये रहा CS, ये रहा ROC, ये फॉर्म भर के दे रहा है ROC को, दैट सर्टिफिकेशन फॉर्म भर के दे रहा है, और उससे पहले जो उसने सारी चेकिंग करी है दैट इज प्री सर्टिफिकेशन. सो सर्टिफिकेशन इज टू चेक, प्री सर्टिफिकेशन इज ऑल्सो टू चेक. सो वॉट इज द डिफरेंस, सर्टिफिकेशन इज टू गिव टू ROC, वॉट द फॉर्म, प्री सर्टिफिकेशन इज टू चेक दैट एवरीथिंग इज डन इन अलाइनमेंट, कुछ भी गलत ना हो, क्योंकि ROC की तरफ से अगर रिजेक्ट हो गया कुछ तो आपके क्लाइंट को भुगतना पड़ सकता है. सो यू हैव टू गिव द अटमोस्ट इम्पॉर्टेंस टू सर्टिफिकेशन एंड प्री सर्टिफिकेशन बोथ. सर्टिफिकेशन आई हैव सर्टिफाइड ऑल द फॉर्म, आई हैव चेक्ड, एंड प्री सर्टिफिकेशन ऑल्सो आई हैव डन क्रॉस चेकिंग ऑल्सो. सो सर्टिफिकेशन इज डन, प्री सर्टिफिकेशन इज डन, राइट? द इंट्रोडक्शन ऑफ प्री सर्टिफिकेशन बाई इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल ई फॉर्म इज एम्ड एट सेल्फ रेगुलेटिंग ऑफ कंपनीज टू रिड्यूस एनी गवर्नमेंट मशीनरी डेट इज ROC, ठीक है, उनकी इन्वॉल्वमेंट को कम करने के लिए, क्योंकि क्या है कि अगर अथॉरिटी अगर हर चीज़ के अंदर इन्वॉल्व होगी तो वो अपना काम कब करेगी, तो वो उनको चेक करना पड़े, उनको वेरीफाई करना पड़े, इसलिए दे हैव एम्पावर्ड प्रोफेशनल्स, इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल्स लाइक प्रैक्टिसिंग CS टू डू दिस टास्क, राइट? वंस एन ई फॉर्म हैज बीन प्री सर्टिफाइड बाय प्रोफेशनल टूवर्ड्स इज ऑथेंटिसिटी बेस्ड ऑन पर्टिकुलर्स कंटेन्ड इन बुक्स ऑफ अकाउंट्स, सेम कैन बी टेकन ऑन रिकॉर्ड विदाउट फर्दर एग्जामिनेशन. द रिक्वायरमेंट ऑफ ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स इज प्रिस्क्राइब इन द रूल 8, ऑथेंटिकेशन ऑफ डॉक्यूमेंट्स ऑफ कंपनीज रजिस्ट्रेशन ऑफिस एंड फीस रूल्स 2014, इलेबोरेट्स द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ होम प्रोफेशनल्स. तो जो हमारे 2014 में भी रूल्स आए थे वो भी क्या इलेबोरेट कर रहे हैं, प्रोफेशनल की रिस्पॉन्सिबिलिटी किस चीज़ में, फॉर्म को सर्टिफाई करने में. द प्रोफेशनल सर्टिफाइंग फॉर्म मस्ट वेरीफाई, वेरीफाई मतलब ये चीज़ भरने से पहले चेक कर लो कि ये सही में ये चीज़ ट्रू है या नहीं, ऑल द रिक्वायरमेंट एज पर द प्रोविजन ऑफ कंपनी प्रोविजन ऑफ द एक्ट. ऑथेंटिकेशन डॉक्यूमेंट एज पर रूल 8 सब रूल 1, 2 एंड 5 ऑफ कंपनीज रजिस्ट्रेशन ऑफिस एंड फीस रूल्स 2014 प्रोवाइड्स दैट ई फॉर्म्स आर रिक्वायर्ड टू बी ऑथेंटिकेटेड बाय द ऑथोराइज सिग्नेटरी यूजिंग DSE. द ई फॉर्म्स आर रिक्वायर्ड टू बी ऑथेंटिकेटेड ऑन बिहाफ ऑफ कंपनी बाय MD और कंपनी सेक्रेटरी और KMP एज केस में भी. तो इन सबको चेक करना पड़ता है, कोई भी फॉर्म अथॉरिटी के पास जाते हैं. इन केस एनी चेंज ऑफ डायरेक्टर और CS इज देयर, द फॉर्म रिलेटिंग टू अपॉइंटमेंट ऑफ सच डायरेक्टर और CS शैल ऑल्सो बी सर्टिफाइड प्रॉपरली एज पर रूल 8.86. स्कैंड इमेज ऑफ डॉक्यूमेंट मस्ट बी ओरिजिनल साइंड डॉक्यूमेंट्स रेलिवेंट टू द ई फॉर्म. तो ई फॉर्म में प्रॉपरली साइंड होके जो स्कैन कॉपी जाएगी वो भी प्रॉपर स्कैन डॉक्यूमेंट की होनी चाहिए. एज पर रूल 8.7 द पर्सन साइनिंग द फॉर्म प्रोफेशनल सर्टिफाइंग द फॉर्म आर रिस्पॉन्सिबल टू इंश्योर दैट ऑल द अटैचमेंट्स रेलिवेंट टू द फॉर्म वो कम्प्लीटली अटैच करी गई है. अब मैं एक प्रोफेशनल हूँ, मैं फॉर्म भर रही हूँ, तो फॉर्म खाली मुझे भरना नहीं आके बंद करके, मुझे उसको वेरीफाई करना है और सारे अटैचमेंट्स लगाने हैं जो जो गवर्नमेंट अथॉरिटी रिक्वायर करती कंपनी से. ये नहीं कि फॉर्म भर के दे दिया, अटैचमेंट नहीं है, अटैचमेंट नहीं होगी फिर ROC आपको नोटिस डालेगा, फिर आप अटैचमेंट भरोगे, दैट्स अ बैड प्रैक्टिस. सो फॉर्म प्रॉपर होना चाहिए, प्रॉपरली वेरीफाइड होना चाहिए, ऑथेंटिकेटेड होने चाहिए, उसके अटैचमेंट जो लगाना जरूरी है वो भी लगाए हुए होना चाहिए. ऐसा नहीं है कि आप
जस्ट फॉरगॉट अटैचिंग द डॉक्यूमेंट्स. अ पीसीएस व्हाइल एक्सरसाइजिंग ड्यू डिलिजेंस मींस टू क्रॉस चेक नीड टू बी कीन एंड अलर्ट. चेक करते मेरी आगे बन गई, हाँ सब कुछ ठीक ही लग रहा है, 10 में से 2 बातें चेक कर ली तो 2 बातें ठीक है तो सारी ठीक होगी, ऐसा प्रिज्यूम कर लिया विच इज रॉन्ग. दे शुड नॉट मेयरली रिस्ट्रिक्ट देमसेल्फ, रिस्ट्रिक्ट मत करिए अपने आप को कि कुछ चीज़ें चेक करी कुछ नहीं करी. यू हैव टू फोकस कम सब्सटैंशियल एवरी थिंग इन लॉ. दे शुड एक्सरसाइज विजिलेंस इन सर्कमस्टांसेस सच एज मैनेजमेंट डिस्प्यूट, कि कोई लड़ाई चल रही है, कोई गलत इन्फॉर्मेशन तो नहीं है, कुछ पागल तो नहीं बनाया जा रहा, ये तो नहीं कोई हिडन इन्फॉर्मेशन छुपाई हुई है, कोई अपने सिक्स सेंस और विजिलेंस का भी इस्तेमाल करना पड़ता है पीसीएस को. व्हाइल सर्टिफिकेशन ऑफ ई फॉर्म द डिक्लेरेशन इज गिवन बाय द प्रोफेशनल, जो ऐसा लिखेगा आई डिक्लेयर दैट आई हैव बीन ड्यूली एंगेज फॉर द पर्पस ऑफ सर्टिफिकेशन, इट इज देयर बाय सर्टिफाइड दैट आई हैव गोन थ्रू द प्रोविजन ऑफ कंपनीज एक्ट रूल्स देयर अंडर फॉर द सब्जेक्ट मैटर ऑफ दिस फॉर्म एंड मैटर्स इंसिडेंटल. आई हैव वेरीफाइड ऑल द पर्टिकुलर्स अबव इंक्लूडिंग अटैचमेंट ओरिजिनल सर्टिफाइड रिकॉर्ड्स मेंटेन बाय कंपनी एंड दे आर ट्रू एंड करेक्ट एंड कम्प्लीट एंड नो इन्फॉर्मेशन मटीरियल हैव बीन सप्रेस, किसी इन्फॉर्मेशन को छुपाया नहीं जा रहा. आई फर्दर सर्टिफाई द सेट रिकॉर्ड्स हैव बीन प्रॉपरली प्रिपेयर्ड साइंड बाय रिक्वायर्ड ऑफिसर्स, एंड नीचे सी एस का साइन होगा. ठीक है, तो ये ऐसे आपकी एक डिक्लेरेशन जाती है सर्टिफिकेशन के बाद, सर्टिफिकेशन के साथ सॉरी. Therefore, PE certification is not a routine or a mechanical exercise, but it is a serious and involved work calling for sound application of mind. तो ऐसा नहीं है कि बस ऐसा चेक कर रहा तो हो गया 2 मिनट का काम, नहीं, it is a sound activity. Sound activity means a respective sound application of mind, vigilance, your active senses and all your, होती है ना CID वाली thing, क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा, वो सारी चीज़ें आपको certification में लानी है. What is the importance of pre-certification? हमने फॉर्म भर के दे दिया ROC को, दिस इज कॉल्ड सर्टिफिकेशन, पर इसको इससे पहले हम चेक भी करें, दैट इज प्री सर्टिफिकेशन. Why इज इट इम्पॉर्टेंट, वाई वी नीड टू प्री सर्टिफाई फॉर्म्स? फ्रॉम कंपनीज परस्पेक्टिव एंड फ्रॉम रेगुलेटर स्टैंड पॉइंट प्री सर्टिफिकेशन इज इम्पॉर्टेंट. एक तो करेक्टनेस इंश्योर होती है, कभी कभी मैनुअल मिस्टेक हो सकती है, क्लरिकल मिस्टेक हो सकती है, कभी कभी एक लैक ऑफ नॉलेज की वजह से मिस्टेक हो सकती है, बट प्री सर्टिफिकेशन उस मिस्टेक को करेक्ट कर सकता है. बिकॉज वंस द मिस्टेक इज डन, आपको रेगुलेटर की तरफ से नोटिस आएगा, आपकी इमेज खराब हो सकती है, आपके डिले हो सकते हैं एक्टिविटीज में, सो इट्स बेटर यू प्री सर्टिफाई. इट्स अ प्रीएम्प्टिव स्टेप, एक एश्योरेंस वाला स्टेप है जो एक सर्टिफिकेशन से पहले करा जाता है. इससे अच्छी गवर्नेंस होती है और खुद की रेगुलेशन हो जाती है कि हमने कितनी चीज सही करी है गलत करी है. So ensure correctness. The professional checks the correctness of the particular stated in the form after due consideration of the act and rules. He also ensures that particular stated in the forms are with the consistency with the books and records. Book mein likhe jitne utne hi hum form mein likh rahe hain. If he notices any defect or finds that the information is incomplete or galat ya fir defective hai, he advises or provides guidance for completion of documents. तो अगर डायरेक्टर के कोई डॉक्यूमेंट अधूरे हैं तो उनको बोलेंगे नहीं नहीं ये चीज़ पहले पूरी करो, उसके बाद हम फॉर्म भर के देंगे अथॉरिटी को, राइट? तो करेक्टनेस इंश्योर करनी है. इट इज़ अ प्रीएम्प्टिव स्टेप, मींस प्री सर्टिफिकेशन एक्ट एज अ प्रीएम्प्टिव चेक टू इंश्योर दैट पर्टिकुलर स्टेटेड इन द फॉर्म आर एज पर द रिकॉर्ड्स ट्रू. दिस वुड मीन दैट रजिस्ट्रार कैन रिलाई ऑन द प्रोफेशनल, दैट वंस द प्रोफेशनल हैज साइंड द फॉर्म इट मीन्स एवरीथिंग इज करेक्ट, राइट? इट एड्स अ गुड गवर्नेंस, डिस्क्लोजर ऑफ इंफॉर्मेशन, टाइम पे स्टेप लेना, डू एवरीथिंग विद क्रॉस चेकिंग, डूइंग एवरीथिंग कंप्लाइंग विद लॉज, फॉलोइंग लॉज रूल्स रेगुलेशन एक्ट एवरीथिंग ऑन टाइम. सो इट इज़ अ गुड गवर्नेंस, राइट? द एक्ट ऑल्सो प्रिस्क्राइब ऑनरस ड्यूटीज एंड रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ डायरेक्टर एज वेल एज सी एस. द पनिशमेंट ऑल्सो एनफोर्स दैम कि गलत नहीं करना है, ठीक है ना? Self-regulation. The introduction of pre-certification by professional is a self-regulation of the company. They regulate before the machinery regulate. इससे पहले कि government authority like ROC, RDA, NCLT, SEBI, any government authority आपके ऊपर कुछ चीज़ें उल्लंघन चीज़ों की कोई penalty को हिंदी में क्या बोलते हैं? Hello. उल्लंघन को, अब मैं ज़्यादा हिंदी मुझे नहीं आती, आपके उल्लंघन पे जो भी पेनल्टी लगाते हैं या आपके ऊपर कोई लिटिगेशन आ जाए, तो आपको पता है कि एक बार ये चीज़ हो जाए तो कितनी बड़ी बात हो जाती है एज अ
इमेज ऑफ अ कंपनी, राइट? तो इट्स बेटर यू प्री सर्टिफाई एंड सेल्फ रेगुलेट योर ऑर्गेनाइजेशन. इफ अ प्रोफेशनल गिव्स अ फॉल्स सर्टिफिकेट तो फिर प्रोफेशनल का बुरा हाल होगा, उसको प्रोफेशनल मिसकंडक्ट ICSI एक्ट के अंडर झेलना पड़ेगा, कंपनीज एक्ट में झेलना पड़ेगा, राइट? सो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड करेंगे कि क्यों आया प्री सर्टिफिकेशन. प्री सर्टिफिकेशन वॉज इंट्रोड्यूस्ड आफ्टर डिटेल डेलिबरेशन, इट हैज बीन रिफाइंड ओवर टाइम, दो इट इनिशियली एम्ड एट अवॉइडिंग डिलेज. तो क्या होता था ना, अब एक स्टूडेंट है, वो प्रिंसिपल को एक लेटर, एक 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 कार्ड बना के दे रहा है, ठीक है? वो प्रिंसिपल ने रिजेक्ट कर दिया, उसको लिया नहीं, दोबारा भेजा स्टूडेंट ने, दोबारा रिजेक्ट कर दिया. तो यहाँ पे टीचर आई, टीचर कहती नहीं नहीं अब तुम जो फॉर्म भर के दोगे ना प्रिंसिपल को, वो पहले मैं चेक करूंगी, ठीक है? तो टीचर ने चेक करा, हाँ ये ठीक है, नहीं नहीं ये ठीक नहीं है, इसको ठीक करो, या ये गलत है, या ये ठीक है, ऐसे करके बच्चे को एडवाइस गाइड करा, करेक्टनेस कराई और चेक करा सब कुछ, ठीक है, वेरीफाई करा. अब जब स्टूडेंट ने भेजा तो उसका वो फॉर्म सबमिट हो गया, प्रिंसिपल मैम ने ले लिया. तो अब एक बात बताओ, टीचर के इंटरवेंशन से, टीचर के बीच में आने से, गाइड करने से, करेक्टनेस करने से, वेरीफाई करने से क्या हुआ, टाइम बचा या नहीं? पहले जो चीज़ दो बार रिजेक्ट हो गई वो एक ही बारी में फॉलो हो गई. तो पहले तो प्री सर्टिफिकेशन का मेजर जो ऑब्जेक्टिव था वो था अवॉइड डिले, राइट? एंड तो यहाँ पे कह रहे हैं बाय द ICSI ऑफ इंडिया इशू टू सर्कुलर एडवाइजिंग ROC टू टेक रिकॉर्ड दैट आर फाइल्ड बाय कंपनीज और क्रेडिटर्स ड्यूली सर्टिफाइड बाय CSCA और CMA. वैसे तो सर्टिफिकेशन का मेजर रिस्पॉन्सिबिलिटी कंपनी सेक्रेटरी को दिया हुआ है. सो द सर्कुलर रीड्स एज डिले इन रजिस्ट्रेशन ऑफ चार्जेस, आई एम डायरेक्टेड टू मिनिस्ट्री ऑफ कॉर्पोरेट अफेयर्स का नोटिस है जो बोलता है ये आपको नहीं लिखना है एग्जाम में, कहीं नहीं आना. बहुत बार टीचर्स क्या करते हैं, ऑब्वियसली नोट्स में इन चीज़ों को नहीं डालते हैं, लेकिन हम एक एक चीज़ के बारे में बात करें कि ये जो साइनिंग सर्टिफिकेशन भी आया, इसका इंसेप्शन क्या, इसका हिस्ट्री क्या, वेयर इट इज बर्थ, इसका बर्थ कब कहाँ से हुआ है. आई एम डायरेक्टेड टू सी दैट विद अ व्यू टू टेकिंग ऑन रिकॉर्ड द डॉक्यूमेंट्स रिलेटिंग टू चेंजेस मॉडिफिकेशन चार्जेस. It has been decided as and when the documents are filed by companies or the creditors duly certified as correct by CA, CMA, CS. In practice, the same may be taken on record with a reasonable period, 10 days. You are advised that in case the relevant certificate is not collected by companies represented within 7 days, the same may be sent by post. A copy of the circular is being endorsed to all the three professional institutes. तो मिनिस्ट्री ने निकाला और CMA इंस्टीट्यूट, CA इंस्टीट्यूट और CS इंस्टीट्यूट सबको भेजा कि दिस इज हाउ द डॉक्यूमेंट्स नीड टू बी केप्ट एंड वेरीफाइड थ्रू अ इंडिपेंडेंट प्रोफेशनल. एक और डॉक्यूमेंट निकाला उन्होंने, 26 फेब 1991 में. दिस हैज रेफरेंस विद द डिपार्टमेंट सर्कुलर ऑन द अबव मेंशन्ड सब्जेक्ट हैज बीन डिक्लेयर्ड दैट ऑल द डॉक्यूमेंट्स फाइल्ड विद द कंपनीज टू बी टेकन रिकॉर्ड से 10 डेज इफ दे आर फुल्ली सर्टिफाइड बाय CA, CS and CMA. तो कह रहे हैं कि जब भी अथॉरिटी कह रहे हैं, पहले मैंने बताया ना, पहले कंपनी, लेट्स नॉट मेक इट, कंपनी और गवर्नमेंट अथॉरिटी के बीच में कोई नहीं था, तो बहुत चीजें डिले होती थी, फॉर्म जो है वो कितने महीनों तक सबमिट ही नहीं होते थे, तो कंपनी आगे काम ही नहीं कर पाती थी. अब किसी चीज की अप्रूवल ही नहीं आई तो काम कैसे कर ले, सो इससे डिले होता था काम में, एक्टिविटी में, इकोनॉमिक ग्रोथ में, बहुत चीज़ें हैं. सो देयर कम द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द प्रोफेशनल दैट विल चेक द कंपनी, सर्टिफाई द फॉर्म एंड देन दे विल बी सबमिटेड टू गवर्नमेंट अथॉरिटी. तो उसे गवर्नमेंट अथॉरिटीज को बोला कि ज़्यादा आपको चेक करने की जरूरत नहीं है, प्रोफेशनल से इंटरवेंशन कर लिया, आपको सिर्फ 10 दिन के समय में उन सारे डॉक्यूमेंट्स को ऑन रिकॉर्ड ले लेना है, ठीक है? इससे क्या हुआ, सारे जो डिले होने थे वो बंद हो गए. डिपार्टमेंट रिलेटेड पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी हुई 2000 में, रिपोर्ट तैयार हुई, इसमें भी यही चीज़ को मेंशन करा गया. हाई लेवल कमेटी ऑन कॉर्पोरेट ऑडिट एंड गवर्नेंस जो नरेश चंद्र कमेटी है, बहुत फेमस कमेटी थी, इसकी रिपोर्ट जो 2002 में आई थी, उसने भी ये रिकमेंड करा कि प्री सर्टिफिकेशन होनी चाहिए बाय कंपनी सेक्रेटरी टू रिमूव एनी डिफेक्ट इन अ रिकॉर्ड. इट वॉज रिकमेंडेड दैट सिस्टम शुड प्रोवाइड फॉर मॉनिटरी पेनल्टीज ऑन कंपनी सेक्रेटरीज. सो इन केस इफ कंपनी सेक्रेटरीज आर नॉट डूइंग देयर वर्क वेल, दे आर जस्ट प्री सर्टिफाइंग विदाउट चेकिंग एंड दे आर जस्ट प्री सर्टिफाइंग विद अ ब्लाइंड फोल्ड, सो दे विल बी इम्पोज्ड विद पेनल्टी. Accordingly, the company's amendment bill 2003 introduced in Rajya Sabha sought to add new sections which has talked about pre-certification by PCS. In the meantime, the government issued concept paper for company law. After enactment, pre-certification was introduced in
कंपनीज रूल्स 2014 फाइनली इट इंट्रोड्यूस्ड द रिक्वायरमेंट ऑफ ऑथेंटिकेशन विच इज रूल 8। तो हमें ना देखिए ये दो तीन बातें हमें याद रखनी है, हमें ये याद रखना है प्री सर्टिफिकेशन का जो कॉन्सेप्ट है कंपनीज रूल्स 2014 में आया था, रूल नंबर 8, ठीक है। तो ये इनके रूल नंबर्स हैं जिसमें ये प्री सर्टिफिकेशन के बारे में बताया गया है। वेरी सर्टिफिकेशन बाय पीसीएस, तो सर्टिफिकेशन तो पीसीएस के ऊपर बहुत सारे, अंडर कंपनीज एक्ट भी है, सेबी भी है और अदर एक्ट में भी है। तो कौन कौन से फॉर्म्स है विच आर रिक्वायर्ड प्री सर्टिफिकेशन अंडर कंपनीज एक्ट? INC 20A दैट टॉक्स अबाउट डिक्लेरेशन, INC 22 चेंज ऑफ रजिस्टर्ड ऑफिस, INC 28 कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, PS 3 रिटर्न ऑफ अलॉटमेंट, SH 7 जिसमें रजिस्ट्रार को ऑल्टरेशन ऑफ शेयर कैपिटल, तो CAG 1 चार्जेस को लेके, CAG 4 सेटिस्फैक्शन ऑफ चार्जेस है। तो सेटिस्फैक्शन ऑफ चार्जेस का फॉर्म जैसे गया ROC के पास, तो ROC फॉर्म देखे कहेगा हाँ ये PCS में साइन कर सर्टिफाइड है, ओके फाइन इसको ऑन रिकॉर्ड ले लो। क्यों रिकॉर्ड पे ले लो? क्योंकि किसने सर्टिफाई कर लिया? PCS ने। CAG 9 मॉडिफिकेशन ऑफ चार्जेस, MGT 14 वेरी इंपॉर्टेंट, फाइलिंग ऑफ रेजोल्यूशन एंड एग्रीमेंट्स टू रजिस्ट्रार, DIR 6 डायरेक्टर, इंटीमेशन ऑफ चेंज ऑफ पर्टिकुलर्स ऑफ डायरेक्टर, DIR 12 अपॉइंटमेंट ऑफ डायरेक्टर, MR 1 रिटर्न ऑफ अपॉइंटमेंट ऑफ मैनेजिंग डायरेक्टर, होल टाइम डायरेक्टर मैनेजर, MR 2 MSC 3 मिसलेनियस प्रोविजन वाला, MSC 1 MSC 4 GNL 1 GNL 3। आपको इन फॉर्म्स के हेडिंग्स याद होने चाहिए। हमने चैप्टर नंबर नहीं सॉरी वो दूसरा सब्जेक्ट था, सॉरी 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 वो आपका नहीं था, ठीक है। तो हमें ये फॉर्म्स के हेडिंग्स याद होने चाहिए। अब देखो कैसे ये रूल्स बताए गए हैं, कंपनीज इनकॉर्पोरेशन रूल्स बोलते हैं कि डिक्लेरेशन करो, रिक्वायरमेंट सारे फॉलो करो। कंपनीज प्रोस्पेक्टस अलॉटमेंट रूल्स भी बोलते हैं कि एवरी अनलिस्टेड पब्लिक कंपनी नीड टू फाइल अ फॉर्म PS 6 जिसको सर्टिफाई कराना है। कंपनी शेयर कैपिटल डिबेंचर रूल्स 2014, ये कंपनीज अपॉइंटमेंट रेमुनरेशन ऑफ KMP रूल्स 2014 के बात करता है। कंपनीज मैनेजमेंट एडमिनिस्ट्रेशन रूल्स बात करता है एनुअल रिटर्न के बारे में कि कौन सी कंपनी की जिनका टर्नओवर 50 करोड़ से ऊपर होना चाहिए उनको भरनी है एनुअल रिटर्न। तो ये रूल्स जो हैं ये अलग अलग फाइलिंग के बारे में बात करते हैं। फिर सेबी रूल्स में कौन से रेगुलेशन हैं जो बात कर रहे हैं फाइलिंग के बारे में? तो वॉट क्वेश्चन कैन कम इन एग्जाम इज सपोज List certification of various forms under Companies Act 2013 by PCS या फिर यहीं पे क्वेश्चन मार्क। तो आपके कुछ आपको कुछ फॉर्म्स का पहले प्री सर्टिफिकेशन के बारे में बताना पड़ेगा, कौन करता है कैसे करता है, फिर कुछ फॉर्म्स के बारे में बताना पड़ेगा और लास्ट में पेनल्टी। पेनल्टी अभी हमने करी नहीं है लेकिन मैं बता रही हूँ ये जो पेनल्टी कर लेंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर कैसे होना चाहिए। ये आया हुआ एग्जाम में पहले इंट्रो, इंट्रो ऑफ सर्टिफिकेशन, फिर फॉर्म्स के नाम एंड उनका काम एंड देन पेनल्टी, क्योंकि हर चीज़ का कंक्लूजन ऐसा ही होना चाहिए। इंट्रो, इंट्रो प्रोविजन पेनल्टी, तो इंट्रो यहाँ पे फॉर्म के नाम एंड देन पेनल्टी, राइट। तो ये है सेबी की। फिर अदर सर्टिफिकेशन बताए गए हैं, कुछ केस लॉज बताए गए हैं, प्री सर्टिफिकेशन अंडर LLP बताई गई है। प्रिपरेशन क्या करनी पड़ती हैं प्री सर्टिफिकेशन से पहले, क्या कॉमन एरर्स होते हैं ई फाइलिंग में, इससे तो आप भी आपने बेशक फॉर्म नहीं भरा होगा पर तब भी आप समझ आएंगे कि हाँ ये एरर्स हो सकते हैं। कंसिडरेशन क्या करनी चाहिए ई फॉर्म भरने से पहले, क्या क्या चीज़ें चेक कर लेनी चाहिए, क्रॉस चेक करनी चाहिए। रजिस्टर ऑफ सर्टिफिकेशन, अलग अलग रजिस्टर्स जो मेंटेन करने पड़ते हैं सर्टिफिकेशन के वो देखने हैं। सर्टिफिकेशन ऑफ एनुअल रिटर्न वेरी इंपॉर्टेंट, MGT 7 MGT 8 राइट। वाय सर्टिफाइंग MGT 8 PCS को क्या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है सेक्शन 92, ये आता ही आता है। उसके बाद यस ये सर्टिफिकेशन है, PCS का क्या क्या काम है सर्टिफिकेशन में, कौन कौन से रजिस्टर्स सर्टिफाई करने पड़ते हैं उनको, टाइम लिमिट फॉर एनुअल रिटर्न। एनुअल रिटर्न के बहुत क्वेश्चन आते हैं, एनुअल रिटर्न के बारे में कोई भी क्वेश्चन आता है तो हमें सेक्शन 92 लिखना है, प्रोविजन लिखना है, लास्ट में पेनल्टी लिखनी है, ठीक है।
उसके बाद पेनल्टी, ये देखो कितनी सारी दी हुई है, कॉन्सिक्वेंसेज ऑफ रॉन्ग सर्टिफिकेशन ऑफ एनुअल रिटर्न, पेनल्टी आ गई यहाँ पे जो मैं आपको बता रही थी। फाइलिंग एनुअल रिटर्न व्हेन एजीएम इज नॉट हेल्ड, क्योंकि हम हमेशा एजीएम के बात करते हैं 60 डेज में, लेकिन अगर एजीएम ही नहीं हुई है तो क्या करेंगे, तो यहाँ पे वो बात है। डिटेल स्क्रूटनी ऑफ एनुअल रिटर्न, कॉर्पोरेट गवर्नेंस बाय पीसीएस, पीसीएस के हाथ में है सी कॉर्पोरेट गवर्नेंस। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स रिलेटिंग टू कंप्लायंस सर्टिफिकेट, कंप्लायंस सर्टिफिकेट कैसे करना चाहिए, कैसे सर्टिफिकेशन होती है, पेनल्टी फॉर फॉल्स कंप्लायंस सर्टिफिकेट, कॉर्पोरेट गवर्नेंस सेबी 2015 रूल्स क्या बोल रहे हैं, कॉर्पोरेट गवर्नेंस अंडर सेबी लिस्टिंग रिक्वायरमेंट्स। ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चैप्टर से क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, एनुअल रिटर्न सेबी वाले, राइट। एंड देन पेनल प्रोविजन टू द कंपनी एंड टू सीएस आल्सो, अंडर कंपनीज एक्ट का पेनल प्रोविजन भी बहुत बार पूछा जाता है, अंडर कंपनीज एक्ट क्या क्या पेनल्टी लगेगी। तो ये केस स्टडी के साथ हमारा चैप्टर खत्म हो जाएगा, राइट। सो इट्स अ बिग चैप्टर, इस चैप्टर में जो मेजर इंपॉर्टेंट बातें हैं साइनिंग एंड सर्टिफिकेशन अंडर सेबी लिस्टिंग रिक्वायरमेंट्स, तो ये दो तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इनसे बहुत बार क्वेश्चन आते हैं, राइट। सो आज हमने बहुत ही छोटी छोटी बेसिक बात करी है, साइनिंग सर्टिफिकेशन का मतलब ही करा और कुछ भी नहीं करा है, बाकी हम आगे बात करेंगे नेक्स्ट क्लास में, क्योंकि बहुत ज़्यादा हॉप वॉश ना हो जाए। टिल देन प्लीज स्टडी हार्ड स्टे सेफ, जितना हमने पढ़ा है उसको प्लीज रिवाइज कर लो, आगे हम और बात करेंगे और टेक्निकल बातें करेंगे, सो उसके लिए और माइंड फ्री होना चाहिए, सो बेस बहुत क्लियर होना जरूरी है, जितना आज करा प्लीज उसको रिवाइज करिए, राइट। सी इन द नेक्स्ट सेशन, प्लीज स्टडी हार्ड एंड स्टे सेफ, थैंक यू।